अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम बैक टू माय चैनल हेल्थ ब्यूटी एंड फिटनेस केयर। इस वीडियो में मैं आपको इस वैक्यूम क्लीनर के मुताल्लिक मुकम्मल मालूमात दूंगी। इस वीडियो का रिव्यू शुरू करने से पहले मैं आपको ये क्लियर कर दूं कि ये कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है। इस वीडियो को बनाने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ ये है आपको आगाह करना कि कौन सी चीज़ अच्छी है और कौन सी चीज़ नहीं अच्छी। अगर आप कोई वैक्यूम क्लीनर लेना चाह रहे हैं तो इससे पहले ये वीडियो देख लें, क्योंकि मार्केट में कई तरह के वैक्यूम क्लीनर मौजूद है। प्राइस भी हाई है लेकिन उसके बावजूद भी उनका वर्क अच्छा नहीं है या हमें वैक्यूम क्लीनर इस्तेमाल करना नहीं आता। सेकंड रीज़न जो है इस वीडियो को बनाने का मकसद ये था कि जिन लड़कियों की होने वाली है शादी और वो अपने लिए बना रही हैं छेज, तो उनमें से अगर किसी ने वैक्यूम क्लीनर लेना है तो उनको बताना कि आप कौन सा वैक्यूम क्लीनर लें और कौन सा ना लें। अगर आप ये वैक्यूम क्लीनर लेना चाह रही हैं तो पहले इसकी प्राइस और इसके वर्क को देख लें। इस वीडियो में मैं आपको इसके मुतालिक मुकम्मल मालूमात फराहम करूँगी। इसकी प्राइस क्या है, क्या आपके लिए अच्छा है कि नहीं अच्छा, कितने पावरफुल का है, क्योंकि मार्केट में तो डिफरेंट है, बहुत ज़्यादा है। लेकिन हमें हमेशा वो चीज़ लेनी चाहिए जो बेशक हम महंगी लें लेकिन कम से कम वो पायदार तो हो, लॉन्ग लास्टिंग तो हो, क्योंकि रोज़ रोज़ ऐसी चीज़ें नहीं ली जा सकती। महंगाई दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। आपके पास अच्छा वैक्यूम क्लीनर होगा तो आपकी घर की सफाई रहेगी, आपका टाइम वेस्ट नहीं होगा, आप जल्दी से वैक्यूम क्लीनर निकालेंगे और कालीन वगैरह साफ़ हो जाएंगी, फ़र्श साफ़ हो जाते हैं बाकी। तो इसको मैं आज रिव्यू करने के लिए लाई हूँ ताकि कि हमें पता चले कि ये वैक्यूम क्लीनर जो बहुत इन है। जब भी आप ख़रीदने जाएँ तो GNE का जो वैक्यूम है बहुत डिमांड आ रही थी इसकी, तो मैंने भी ख़रीदा अपने घर के लिए है। लेकिन मैंने कहा चलें इसको रिव्यू भी कर लेते हैं और आपको भी बता देते हैं ताकि आपकी बचत हो जाए और जब आप ख़रीदने जाएँ तो आपको पता हो कि कौन सा वैक्यूम क्लीनर लेना चाहिए। तो ये मैंने फ़र्स्ट टाइम ख़रीदा है। इसकी प्राइस के बारे में बताऊंगी मैं आपको और उसका इस्तेमाल करना आपको सिखाऊंगी, ये सब कुछ बताऊंगी। और इसका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ आपको आगाह करना है कि क्या चीज़ ख़रीदनी चाहिए, क्योंकि महंगाई तौबा है भी, दिन ब दिन डॉलर्स आसमानों पे जा रहे हैं और चीज़ों की कीमतें भी बढ़ रही हैं। कुछ वैक्यूम क्लीनर पाकिस्तान के भी होते हैं लेकिन ये वैक्यूम क्लीनर जो है मेरे ख्याल पाकिस्तान का नहीं है, तो इसके क्या हम कंट्री वगैरह भी देखेंगे कि कहाँ का ये बना हुआ है। ये इसका फ्रंट है जिसमें ये वैक्यूम क्लीनर है। ये बड़ा वैक्यूम क्लीनर है। एक और वैक्यूम क्लीनर आता है जो गाड़ी नमा आता है। गाड़ी नमा नहीं है, डब्बा नमा वैक्यूम क्लीनर है। इसका नाम है GNE। ये नेशनल इलेक्ट्रॉनिक का है। ये इसके बारे में इसकी तफसीलात लिखी हुई है कि इसके इस्तेमाल से आपको क्या क्या फ़ायदा होगा। ये लिक्विड को भी साफ़ करता है और आपको वैसे भी ड्राई सरफेस को भी साफ़ करता है। ये स्ट्रॉन्ग यानी खींचता है, यानी कि ये इसके अंदर जो पावर है बकौल GNE के मुताबिक इसमें जो हवा ब्लोर होती है उसका फंक्शन जो है वो बहुत स्ट्रॉन्ग है, यानी कि स्ट्रॉन्ग हवा में से निकलती है जो वो डस्ट वगैरह अपने अंदर ले जाता है। 2200 इसका वॉल्ट है और इसकी 25 लीटर, यानी कि इसका जो ये कंटेनर है ना ये 25 लीटर तक है, ऑब्ज़र्व कर लेता है। और इसकी पावर देखिए लिखा हुआ है, ये 2200 वॉट तक ये इसकी पावर है, 25 लीटर इसकी कैपेसिटी है। ठीक है, ये इसके पाइप वगैरह के बना हुआ है। ये इसका मॉडल नंबर लिखा हुआ है। अब हम इसको टर्न करते हैं। इसके एक साइड पे देखिए बना हुआ है, इसकी शेप के जरिए समझाया गया है कि हमें क्या क्या मिलेगा। एक बड़ा पाइप मिलेगा, एक स्टील का पाइप मिलेगा, 3 तरह के वैक्यूम क्या कहना चाहिए एसेसरीज़ मिलेंगी। इसको आप इसी तरह साफ़ भी कर सकते हैं। सेम चीज़ इसकी इस साइड पे भी है और सेम चीज़ इसकी इस साइड पे भी बनी हुई है। तो अब मैं आपको आपके सामने इसे अनबॉक्स करती हूँ। यहाँ से इसकी पैकिंग हुई हुई है तो इसको मैं भी अनबॉक्स करूँगी आपके सामने। ये है इसकी अनबॉक्सिंग, ये है जिसकी अनबॉक्सिंग। अब इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं हम लोग। इस तरह ये बैग है। सबसे पहले इसका कार्ड कंपनी का है जिसमें इसके डिफरेंट प्रोडक्ट्स भी हैं, जिसमें इनमें वॉशिंग मशीन है, माइक्रोवन है, कूलर है, ये वैक्यूम भी है, ये वाला भी। और लिखा हुआ है नंबर 1। ये तो हमें बाद में पता चलेगा ये नंबर 1 है या नहीं है। अच्छा जी, इसमें वारंटी 1 ईयर की है, ये वारंटी कार्ड है। अच्छा, जब भी आप इस बॉक्स को लें और आप ओपन करें, ये वारंटी कार्ड लाजमी अपने पास रखिएगा।
अगर खुदा न खास्ता इससे कुछ हो जाता है इस मशीन को 1 साल में, तो आप रिपेयर करवा सकते हैं इस वारंटी कार्ड को शो करके, अदरवाइज़ आप नहीं करवा सकते। अच्छा जी, ये इनका एड्रेस लिखा हुआ है जहाँ से ये है, नेशनल की। इसके अलावा ये कहाँ कहाँ से मिल सकता है ये देखिए लिखा हुआ है सारा, उनके शहर और उनका नंबर। ये देखिए मैं क्लोज़ करके दिखा रही हूँ। आप जिस शहर से भी हैं वहाँ से इनको कॉल करके अगर ऑर्डर करना चाहें तो है, लेकिन पहले इसका रिव्यू पूरा देख लें कि ये अच्छी चीज़ भी है कि नहीं। आप ऑर्डर करके पैसे ना वेस्ट कीजिएगा। ये इसका मॉडल नंबर है, कस्टमर एड्रेस वगैरह ये नहीं लिखा हुआ था इनके पास। वारंटी कार्ड है हमारे पास, लेकिन ये लिखवाना चाहिए था। मैंने नहीं लिखवाया, लेकिन मैं शॉपकीपर के पास जाऊंगी, इसके वारंटी कार्ड को फिल करवा के आऊँगी। इसमें इसके बारे में लिखा हुआ है जी, एक वारंटी कार्ड था इसका। अच्छा, ये भी इसके बारे में, वैक्यूम के बारे में लिखा हुआ है। अच्छा जी, ये है ये सारा इसका तरीक़ेकार लिखा हुआ है कि इसमें कितने 17 इसके वो हैं पार्ट भी कह सकते हैं, या इसके एसेसरीज़ भी कहा जा सकता है कि फ़र्स्ट क्या है, सेकंड क्या है, थर्ड क्या है। तो इन सब चीज़ों को डायग्राम के ज़रिए भी एक्सप्लेन किया गया है जी। और क्या है इसमें, ये इसको कैसे साफ़ करना है, कैसे सब कुछ मैं अभी आपको प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगी। ये सब कुछ मैं आपको दिखाती हूँ। ये भी निकला है। अच्छा जी, बॉक्स है, इसको अनबॉक्स करें। और ये है मेन प्रोडक्ट। ठीक है, ये इसका एक पाइप निकला है। अगर मैं पाइप की बात करूँ तो ये ग्रे कलर का है पाइप, इस तरह का है। और ये ब्लैक इसकी होल्डिंग पाइप है इसका। और ये इसका दूसरा पाइप है। ठीक है, एक ये चीज़ निकली है, ये इसका दूसरा पाइप है। ठीक है जी, इसको भी साइड पे रख देते हैं। ये इसकी मशीन है, ये कुछ इस तरह से रख लेते हैं। और इसमें क्या है, ये इसके अलावा इसमें कुछ भी नहीं। ये इस तरह है, इसके शॉपर है, ये इसको उतार देंगे। ये वायर है इसकी जो उसके साथ ही रहती है। ठीक है, ये इसका ट्रिगर है। ये इसका जब वैक्यूम हम ऑन करेंगे तो उसमें से ब्लोर होगा। ये ऑन ऑफ का बटन है। एक ये बटन है जिसमें ये पंप होगा। अच्छा, ये इसका फिक्सर है। ठीक है, उसको हम ओपन करते हैं। ये इसका हैंडल है जिसे हम पुल करेंगे। ठीक है जी, ये देखिए मिट्टी है, माइंड नहीं कीजिएगा क्योंकि ये मैं अभी आपके सामने लाई हूँ। अच्छा, ये इसका होल्डर है, ये इसके टायर है। ठीक है जी, एक छोटे टायर्स भी हैं जैसा ये है। इसके साथ इसको कंपेयर करेंगे कि क्या क्या इसमें लिखा है जो आपको समझने में आसानी हो कि आप इसको इस्तेमाल करते हैं, कैसे करेंगे, क्या क्या होना लाजमी है। फर्स्ट में है इसका इंजन मोड। फर्स्ट में इंजन मोड है जो हमारा ये है, ये फर्स्ट में इंजन मोड है जी, ये है इंजन मोड। सेकंड है जी स्पंज फिल्टर जो इसके अंदर होगा। अच्छा ठीक है, इसका स्पंज फिल्टर है जो ये है, जो वैक्यूम के इस मोटर के नीचे होगा, वो मैं आपको दिखाऊंगी। थर्ड इसका डस्टिंग फिल्टर क्लॉथ है, वो भी आपको दिखा देती हूँ। ये 3 चीज़ें हैं। पहली तो ये है मशीन इसकी। सेकंड, इसको ओपन करके देखते हैं। ओपन इसके यहाँ से करेंगे हम यूँ, ये देखते हैं ज़बरदस्त का वैसे होल्डर बहुत मज़े का बना हुआ है, बस ये काम अच्छा करता हूँ। अच्छा, ये जो सेकंड है ना, जो स्पंज कहा गया था वो स्पंज है, ये इसमें लगा हुआ, ये नज़र आ रहा होगा आपको क्लियर, ये स्पंज है इसका। ठीक है, थर्ड जो था ये डस्टबिन टाइप बास्केट थी, ये थी। कपड़ा इसका मोटा है। इसका क्या फ़ायदा है, गंद हमारा इस डस्टबिन में जाएगा। ठीक है,
और इसका मकसद ये है कि जो मिट्टी उड़ेगी वो इस तक ही रहे, हमारे इस मोटर में ना आए। ठीक है, ये मोटर, और इसलिए एक तो ये कवर करेगा और एक स्पंज कवर करेगा, ताकि कि मोटर के अंदर डस्ट ना जाए। अगर जाएगी तो वो हमारी मोटर ख़राब हो जाएगी। ठीक है, 3 चीज़ें मैंने आपको दिखा दी हैं। 4th है केयरिंग एंड एम्प्टी हैंडल है, वो 4th है हमारा। ये हैंडल, ये क्या है हैंडल, 4th ये है हमारा। 5th है मेटल ट्रस्ट चैम्बर है, 5th हमारा जो हमारा ये है, ये वाला, ये मेटल का बना हुआ है। ठीक है, आपको आवाज़ भी आ गई होगी। 6 है हमारा मूवेबल हेड व्हील, जो यहाँ पे शो है, ये व्हील्स जो मैंने आपको ऑटोमेटिकली पहले ही दिखा दिए हैं। 7 है एप्राटस सॉकेट, जो कुछ ये है। ठीक है, ये। उसके बाद 8 है इंजन ऑन ऑफ बटन, वो मैं आपको ऑलरेडी दिखा चुकी हूँ। ये हमारा है इंजन ऑफ ऑन बटन। अच्छा जी, 9 है एयर ब्लोइंग आउट, ये मैंने आपको पहले यहाँ से एयर ब्लोइंग आउट होगा हमारा। अच्छा जी, वैक्यूम एडजस्टमेंट एल्बो 10, ये पाइप में लगा हुआ है जो हमारा एल्बो को कि एयर को ज़्यादा कम करे, ये है वो। ठीक है, इसके अलावा क्या है, 11 स्वीपिंग होज, स्वीपिंग होज हमारा 11 है, ये है वो। ठीक है जी, ये हमारा 11 है स्वीपिंग होज, स्वीपिंग होज 11। 12 है हुज स्वीपर इनपुट, ये देखिए, ये जहाँ पे ये जाएगा। 13 है हमारा वैक्यूम हुज, वैक्यूम हुज है हमारा, और वो है ये पाइप, ये वाला। अच्छा जी, 14 में है फ्लोर हेड, फ्लोर हेड ये वाला, ये है फ्लोर हेड, जिसको मैंने अब तक ओपन नहीं किया, जो मैं आपको ओपन करके दिखाऊंगी। पहले मैं ये चार्ट के मुताबिक आपको बता दूं कि आपको क्या क्या मिलेगा। 15 है इंजन माउंट कैच, ये ठीक है, वैक्यूम ये बना हुआ है। और 16 में है साइड एजेस, 16 में ये है, एंड 17 ये, यानी कि 17 मैंने आपको इसके पार्ट्स दिखा दिए। ठीक है, अब हम करते हैं इनको भी ओपन। वैसे इसको ओपन करने की ज़रूरत तो नहीं है, ये जो है क्लीन करता है नहीं, ये जो फ्लोर वगैरह को क्लीन करता है, कारपेट या कालीन के लिए नहीं होता। अच्छा, इसका क्या काम है, इसको भी आप लगाएंगे तो ये जो कोनों खुदरों में जो गंद रह जाता है कालीन के या कारपेट के, तो ये कोनों खुदरों से सफाई कर लेता है। मेन जो है ना वो ये है। ठीक है, ये सरफेस को भी साफ़ करेगा, फ्लोर को भी, कारपेट को भी साफ़ करेगा, मेन ये है। तो मैं इसको निकाल देती हूँ पहले। कुछ इस तरह से इसकी लुक है, ये देखें, ये इसकी ब्रशेस लगे हुए आपको नज़र आ रहा होगा बारीक बारीक से। ये इसके टायर्स हैं, यहाँ पे बड़े टायर्स हैं, ये ब्रशेस हैं इसके। अच्छा, यहाँ पे है ये बटन है, इससे आई थिंक सो ब्रश अंदर बाहर जाता है। अगर आपको सरफेस साफ़ करनी हो, ब्रश की ज़रूरत नहीं है, तो इसको बटन को आप इस साइड करेंगे तो ब्रश जो है इसके अंदर चले जाएंगे। ठीक है, ये इसका बटन है और इसमें कुछ और ख़ास नहीं है। ये इसका वैक्यूम है, ये इसका होल्ड है जहाँ से गंद जाएगा। चलें, इसको अब हम प्रॉपर्ली बंद करके इस्तेमाल करके देखते हैं। पहले हम लगाएंगे ये। अच्छा, कभी भी आपने इसके बग़ैर वैक्यूम नहीं चलाना। ये ना हो कि आप इसकी सफाई करें और आप इसको निकाल के बग़ैर इस मशीन को इसके साथ फिक्स कर लें, तो इससे क्या होगा, आपका वैक्यूम ख़राब हो जाएगा, क्योंकि डस्ट जो है वो डायरेक्टली इसके अंदर मशीन में चली जाएगी। तो इस तरह हमने इसको लॉक करना है।
ये किया इसको। हाँ जी, इसको हमने ट्रैक्टर ऑफ करते हैं, इसको बंद करते हैं। 1 मिनट जी, 1 मिनट। ये ठीक है, ये लॉक हो गया इसका। ये इसका, और आपने जब वायर इस्तेमाल कर लेनी ना, वो इस होल्ड में डालनी है, ठीक है, ऐसे ऐसे करके, तो वायर ख़राब कभी भी नहीं होगी। अच्छा, हमने ये जो क्यों काम आता है, लेकिन अगर आप इसको इस्तेमाल कर रहे हैं तो इसको निकाल के आपने ये इस तरह भी सील है ना, ठीक है। अगर आप ये चीज़ें भी इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आपने इसको निकाल के इस तरह कर देना है। इसको इस होल्ड में आएगा, ये वाला उस होल्ड में चला जाएगा, तो ये इसलिए होता है। लेकिन इसकी फ़िलहाल ज़रूरत नहीं है मुझे, तो इसलिए मैं इसको साइड पे कर लेती हूँ। अब क्या करते हैं, इसको करते हैं पहले, इसको मैं कवर्स का उतार के फिर मैं आपको दिखाती हूँ। अच्छा, ये देखें, ये इसका पंप है जो डायरेक्ट इसके अंदर जाएगा। आपने इस बटन्स का ख्याल रखना है। ये जो आपको लॉक नज़र आ रहे हैं ना, ये लॉक, ये इसके इस साइड पे जाएंगे, इस साइड पे, ठीक है। ये जाएंगे इस तरह, जैसे ही आपने इसमें पाइप डालेंगे, इसके बाद आपने इसको घुमा देना ऐसे, ठीक है, ये फिक्स हो जाएगा फिर। और जैसे ही आपने निकालना होगा तो इसको यूं करेंगे और यूं बाहर आ जाएगा, ऐसे और यूं, ये लॉक हो गया, ठीक है। ये इसका पाइप है। अगर आपको इतना ही पाइप चाहिए, अगर आपका कोई ये पाइप आपके लिए काफ़ी है, तो आपको मज़ीद ये वाला पाइप लगाने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपका सरफेस ज़्यादा है और आप चाहते हो पाइप और लॉन्ग हो, तो आपने इसको इस पाइप के साथ अटैच कर देना है। इस पाइप के साथ आपने इसको अटैच कर देना है। इस तरह ये बड़ा पाइप हो जाएगा और यहाँ पे आपका लग जाएगा, ये मज़ीद बड़ा होता जाएगा। इसको मैं दबाती जाऊँगी तो ये बड़ा होता जाएगा, और उसके बाद आपने इसको लगा लेना है। अब मेरा वैक्यूम क्लीनर तैयार हो गया है। अब मैं इसकी सफाई करके आपको दिखाती हूँ कि ये सफाई करेगा कि नहीं करेगा। ये देखिए, यहाँ लिखा हुआ है मेड टू तुर्की, मेड इन तुर्की। डिस्ट्रीब्यूटर कराची के हैं, मेड इन तुर्की का है, और डिज़ाइन इन्होंने थाईलैंड से लिया हुआ है। ये आप इसका देख सकते हैं, ठीक है जी। ये मैंने आपको क्लियर कर दिया जी। मैं तैयार हूँ इस वैक्यूम से अपने कालीन को साफ़ करने के लिए। लेकिन उससे पहले, अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब के इस रेड बटन पे जाके क्लिक कर लें। जैसे आप क्लिक करेंगे आपको बेल आइकन का बटन शो होगा। बेल आइकन का जो पहला बटन है ना, जिसमें लिखा हुआ है ऑल नोटिफिकेशन, उस पर क्लिक कीजिएगा। उससे क्लिक करने से ही आपको मेरे आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा और आप मेरी अच्छी अच्छी वीडियो फ्रीली देख सकेंगे। और मेरे बताने का तरीका और मेरी काविश पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक से मेरी हौसला अफजाई होती है। और वीडियो अच्छी लगे तो शेयर भी कर दीजिएगा भाई। तो चलें इससे काम लेते हैं। अच्छा, मैं आपको बता दूं, ये है मेरा कालीन जिसको मैंने अभी साफ़ करना है एज ए डेमो। आप गन देख सकते हैं। अच्छा, मैंने इसकी सेटिंग क्या की है, मुझे ब्रश की ज़रूरत थी तो मैंने इसके ब्रश को ऑन कर दिया है, ठीक है। सेकंड मैक्सिमम, ठीक है। अब मैं इसको ऑन करूँगी और उससे काम लेना स्टार्ट करेंगे। और अब जो आवाज़ आएगी आपको इसकी वैक्यूम की क्लीनर की आएगी। और मैं अब इसको ऑन करने लगी हूँ। यहाँ से हवा
अब देखते हैं कितनी सफाई इसने की है। देखें, मैंने बिल्कुल थोड़े से एरिया में इससे काम लिया है और इसकी सफाई देखें। दैट्स इट। ये देखें, सिर्फ मैं थोड़े से एरिया में लिया इसकी सफाई। ये देखें, लेकिन ये इसकी यहाँ पे ही रहेगी, तो आपको इसके ब्रश साफ़ करते रहने पड़ेंगे। एक फॉल्ट मुझे नज़र ये आ रहा है। अब बारी आगे इसके बॉक्स को ओपन करके देखते हैं कि इसने कितना गंद इसमें डाला है। ये देखिए, अगर मैंने ये डस्टबिन ना लगाई होते ना, ये गंद सारा का सारा मशीन में जाता है और मेरी मशीन ख़राब हो जाती है। और अब थोड़ा सा ही गंद है इसमें, लेकिन इसने साफ़ करने की कोशिश। देखिए कितना, थोड़े से कलीन के कारपेट में ही ना गंद था और बिल्कुल थोड़ा सारा ही मैंने इसको ऑन किया है। अच्छा, एक फॉल्ट जो मुझे अब तक नज़र आया है कि अगर ये ब्रशेस ज़्यादा होते, यानी कि यहाँ पे भी होते हैं ना, यहाँ पे भी, ठीक है, तो गंद ज़्यादा अच्छी तरह वो निकाल सकती थी। और ये जो बाल मैंने यहाँ से निकाले हैं वो ख़ुद ब खुद अंदर चले जाते, ताकि मुझे ब्रश भी साफ़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। लेकिन चले, इतना तो काम हम कर ही लेंगे। ये फ़ॉल्ट था। इसके अलावा फ़िलहाल मुझे कोई फ़ॉल्ट इसमें नज़र नहीं आ रहा। वाकई इसने सफाई तो की है ना, वाकई इसने तो सफाई तो की है। और इतना गंद एक छोटे से एरिया से निकल गया, तो मेरा ख्याल है ये वैक्यूम क्लीनर अच्छा है। अच्छा, इसकी एक और बात मैं आपको बताते चलूँ यहाँ पे कि ये मैंने 2200 वाट का लिया है। इससे कम वाट के भी वैक्यूम क्लीनर इसी कंपनी के मौजूद थे, लेकिन उनकी प्राइस भी कम थी। अच्छा, बात कर लो मैंने ये कितने का लिया। जो सबसे अहम क्वेश्चन है, मैंने ये वैक्यूम क्लीनर लिया है 12,000 रुपये में। जी हाँ, 12,000 रुपये का ये वैक्यूम क्लीनर है। कीमत ज़्यादा है लेकिन चीज़ भी ज़्यादा अच्छी है, यानी कि पायदार चीज़ है। मैं कोशिश करती हूँ कि कीमत थोड़ी ज़्यादा हो लेकिन चीज़ पायदार हो, क्योंकि ऐसी जो चीज़ें होती हैं वो लॉन्ग लास्टिंग तक होती हैं, यानी कि रोज़ रोज़ नहीं ली जाती। ये ना हो कि मैं कम कीमत की चीज़ तो मैं ले लूँ और वो कुछ अरसे बाद ख़राब हो जाए तो मुझे डबल कीमत देनी पड़ेगी। तो मेरी नज़र में तो ये वैक्यूम क्लीनर अच्छा है, आपको लेना चाहिए। अगर आप 2200 वाट का नहीं लेना चाहते, इससे कम वाट का लेना चाहते हैं, तो इससे कम वाट का भी मिल जाएगा और उसकी प्राइस भी कम होगी। तो ये वैक्यूम क्लीनर मुझे अच्छा लगा, पायदार भी लगा और इसकी क्वालिटी भी अच्छी है और इसका काम भी अच्छा है, सिवाय एक फॉल्ट के। ये फॉल्ट है इसमें, ठीक है। इसके अलावा इसमें मुझे कोई मसला नहीं नज़र आ रहा। तो अगर आप लेना चाहें तो आप ले सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। कोई गलती हो चुकी हो तो माफ़ कर दीजिएगा, क्योंकि मैंने ये वीडियो ख़ुद बनानी होती है, तो कैमरामैनी भी मैं ख़ुद कर रही होती हूँ और कुछ बताने में इधर उधर हो गया हो तो प्लीज़ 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 माफ़ कर दीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और इसके अलावा भी आप किसी भी एक्सेसरीज़, घर की किसी भी एक्सेसरीज़ के बारे में मुझसे मालूमात चाहती हैं या चाहते हैं तो मुझे कमेंट्स कर दीजिएगा, मैं ज़रूर उस पर वीडियो बनाऊंगी। मेरे वीडियो बनाने का मकसद ये है कि आपके पैसे बचें। इतनी महंगाई का दौर है, आप फजूल चीज़ें घर ना लेके आएँ, वो चीज़ लाएँ जो आपके लिए पायदार हो। और लड़कियाँ वो चीज़ें ख़रीदें, अगर वो चेज़ वगैरह बना रही हैं वो चीज़ें ख़रीदें जो पायदार हो, कि ऐसी चीज़ें रोज़ रोज़ नहीं बनती। तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स करके लास्ट में बताइएगा, मैं वो चीज़ ज़रूर परचेज़ करके आपके साथ उसके रिव्यू शेयर करूँगी और आपको बताऊँगी कि वो चीज़ ख़रीदें या ना ख़रीदें। नेक्स्ट वीडियो तक अल्लाह हाफ़िज़।